क्या? अरे नहीं यार। सारे कपड़े गंदे हो गए। आजकल कंपनी वाले डिब्बे में क्या क्या मुफ्त देते हैं ना मोंटी। ओह हेलो, तुम शायद स्नोबेल के दोस्त हो। मैं स्टुअर्ट हूँ। अबे तू भागेगा नहीं, क्यों? क्योंकि तू एक चूहा है और मैं बिल्ली। लेकिन मैं सिर्फ एक चूहा ही नहीं हूँ, मैं तो इस छोटे से परिवार का एक सदस्य भी हूँ। एक चूहा जिसकी एक पालतू बिल्ली है। एक चूहा जिसकी एक